हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने रेजिन किट ऑर्डर की है और उसी की अनबॉक्सिंग कर रही हूँ, जिसमें कि मुझे ABCD लेटर्स, फॉइल पेपर, ग्लिटर्स और दो तीन मोल्ड, की चेन और एक कोस्टर और उसके साथ रेजिन क्लिप्स, बहुत सारी चीज़ें आ गई है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं मैं 2 मोल्ड आए हैं अलग अलग, छोटे बड़े। फुल वीडियो देखने के लिए देखते रहिए माय चैनल।